तो गाइस आप भी अच्छी तरीके से जानते होंगे अगर आपकी वीडियो कितनी भी ज्यादा बोरिंग क्यों ना हो एंड अगर आप उसमें साउंड इफेक्ट ऐड कर दो तो आपकी वीडियो 10x इंगेजिंग बन जाती है। और ऐसी बहुत सी वेबसाइट होती हैं जो आपको साउंड इफेक्ट तो प्रोवाइड कराती है एंड कोई वेबसाइट पेड होती है और कोई वेबसाइट फ्री होती है। और जो फ्री वेबसाइट होती है इस पे कॉपीराइट आने का बहुत ज्यादा खतरा होता है। लेकिन इस वीडियो में मैं आपके लिए मोर देन 100 साउंड इफेक्ट्स लाया हूँ जो आपके वीडियो को और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग एंड इंगेजिंग बना देगी। लेकिन अभी मैं आपको वायरल साउंड इफेक्ट्स का डेमो दिखा देता हूँ जिसकी वजह से आपको साउंड इफेक्ट ढूंढने में और भी ज्यादा आसानी होगी। अगर आप भी इस साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में मैंने अपने टेलीग्राम चैनल का लिंक दे दिया है एंड वहां से जाके आप लोग डाउनलोड कर लेना। वेट अगर आपको भी पूरे के पूरे 100 मोशन बैकग्राउंड चाहिए तो राइट साइड में एक वीडियो दिख रहा होगा, उस वीडियो को वॉच करो। एंड आज के वाले वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।